एक बार एक व्यापारी अपनी 3 बेटियों के साथ रहता था। दोनों बड़ी बेटियां स्वार्थी और दुष्ट थीं। सबसे छोटी बेटी इतनी प्यारी थी कि उन्होंने उसका नाम ब्यूटी रख दिया। एक बार व्यापारी को काम के सिलसिले में बाहर जाना पड़ा। तुम्हें क्या उपहार चाहिए? उसने पूछा। सबसे बड़े ने मोती के हार की मांग की। दूसरे को हीरे चाहिए थे। ब्यूटी ने लाल गुलाब मांगा। लौटते समय व्यापारी के पास अपनी 2 बड़ी बेटियों के लिए उपहार थे, लेकिन उसे ब्यूटी के लिए उपयुक्त गुलाब नहीं मिल सका। अचानक उसकी नजर एक मनमोहक महल पर पड़ी और वो अंदर चला गया। महल में कोई नहीं था। अजीब बात यह है कि खाने की मेज पर एक शाही दावत रखी गई थी। उसे बहुत भूख लगी थी, इसलिए उसने खाना खा लिया। वो ऊपर चला गया और बिस्तर पर चला गया। अगली सुबह व्यापारी ने महल के बगीचे में कुछ सुंदर लाल गुलाब देखे। वाह, मुझे ब्यूटी के लिए इनमें से एक गुलाब लेना चाहिए, उन्होंने कहा। एक डरावना जानवर प्रकट हुआ और उसने जानना चाहा कि वो उसका गुलाब क्यों चुरा रहा है। व्यापारी ने उत्तर दिया कि यह उसकी बेटी ब्यूटी के लिए है। तो तुम्हें ब्यूटी को मेरे साथ रहने के लिए भेजना होगा, जानवर ने उत्तर दिया। घर पहुंचकर व्यापारी की आवाज कांप उठी और उसने ब्यूटी को सारी बात बता दी। मुझे जाना होगा पिताजी, ब्यूटी ने कहा। बहादुरी से ब्यूटी महल में गई। द बीस्ट एक्ट ने हमेशा उसके साथ दयालुता और सम्मान के साथ व्यवहार किया। जल्द ही वो उसकी दीवानी हो गई। कुछ दिनों बाद ब्यूटी को अपने पिता की बहुत याद आने लगी। जानवर ने उसे घर जाने दिया। ब्यूटी ने जल्द लौटने का वादा किया। उसके पिता उसे देखकर बहुत प्रसन्न हुए। उसकी बहनों ने खुश होने का दावा किया, लेकिन उसे वापस लौटते देख वे क्रोधित हो गईं। ब्यूटी को अपने परिवार का साथ बहुत पसंद था। एक रात उसने सपना देखा कि जानवर खराब स्वास्थ्य में फर्श पर पड़ा हुआ है। वो तुरंत महल में गई। उसने जानवर को बिल्कुल वैसी ही हालत में पाया। तुम जल्दी वापस क्यों नहीं आए? जानवर हांफने लगा। वो सिसकने लगी। उसने उससे शादी करने के लिए पूछा। वो तुरंत मान गई। तुरंत जानवर एक सुंदर राजकुमार में बदल गया। उन्होंने कहा, ओ ब्यूटी, धन्यवाद। एक दुष्ट जादूगर ने मुझे जानवर में बदल दिया। ये जादू तभी खत्म होगा जब एक खूबसूरत लड़की मुझसे शादी करने का वादा करेगी। जल्द ही उनकी शादी हो गई। व्यापारी शादी से बहुत खुश था। उसके बाद से वे खुश रहे।